हेलो फ्रेंड्स, देखो बात ये किसिंग चल रही है, ये दोनों किस कर रही है। अब इनका जोड़ा तैयार हो रहा है। और इधर देखो वो छोटी छोटी सी जेबरा बेटी है और वो भी उनका घोंसला बनाने की तैयारी कर रही है। यार ये बर्ड्स के साथ में तोता बैठा हुआ है जो भी उड़ गया है। वो उधर ऊपर जाकर बैठ गया है और वो उनके नीचे लव बर्ड बैठे हुए हैं। और लव बर्ड तो दोनों एक दूसरे के साथ ही रहते हैं, वो तो आपको पता होगा, वो तो अलग होते ही नहीं है। और इधर ये पैरोट बैठे हुए हैं, पैरोट भी है हमारे। और देखो ये नीचे जो तोती है, ऊपर है जो तोता है, ये पूरे दिन भुगाती रहती है ऐसे ही गंदी। इन दोनों का जोड़ा ही है हमारे, एक जोड़ा ही है। और इन दोनों का हिमांशु नाम है। मिट्टू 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 बोल, मिट्टू मिट्टू बोल, मिट्टू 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 राम राम, मिट्टू राम राम।